तो हेलो दोस्तों। तो आज मैं अपनी अर्टिगा का आपको बेस बॉक्स बोल सकते हैं, बेस ट्यूब या बेस बॉक्स, जो कि एक जापानीज़ ब्रांड का है जिसका नाम है नाकामिची। तो आज आपको मैं उसका साउंड चेक कराने वाला हूँ। तो देखिए और बताएं कि आपको उसका साउंड कैसा लगा। मुझे लगभग 3 साल हो गए इसको यूज़ करते हुए, जो कि मेरा रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा रहा है। तो ठीक है, मैं आपको साउंड चेक कराता हूँ NCS का। तो चलो मैं आपको गाड़ी का बेस ट्यूब दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार का अपना बेस ट्यूब है, जो कि कुछ ऐसा है।